हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है जमीर शेख। आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल जेम्स बर्ड्स पॉइंट। हमने ये अल्बिनो का पेयर लगाया है। अल्बिनो में मेल है और ये हमारी अल्बिनो पॉइंट में फीमेल है। अब इनका हमने पेयर लगाया, देखते हैं। ब्रीडिंग बॉक्स भी लगाया है। अब देखते हैं इनको कितना टाइम लगता है ब्रीडिंग पे आने के लिए। फर्स्ट टाइम इनका ब्रीडिंग होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे इनका ब्रीडिंग कैसा हुआ है। ऐसे नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर कीजिए।